अभी ये हम मज़ा होने वाला है यार। अभी करेंगे हम यार मित्र से वाटर राफ्टिंग। ये बहुत ज़्यादा पानी है बारिश के कारण से। ओह यो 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 यो। अभी इसको नदी पार होके देखेंगे हम। देखे जा रहा हूँ यार मैं। बिना कुछ करके बह के जा रहे हैं। यो मजा यार। Water rafting here in the Mao River EDS campsite with my air mattress. Oh यार पत्थर ज़्यादा है। Oh.